Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing definite integral and this is lecture number 4. I hope you have already watched part 1 to part 3 before watching part 4. So let us discuss some more properties of definite integral. This is a property number 7 and the property is 0 to 2a fx dx is equal to. It can be written as 0 to a f of x dx plus 0 to a f of 2a minus x dx. This is what the property. Now this property, to prove this property, let us write some assumptions that what we can prove. In the previous property we have learned that if there is such integration that 0 to 2a fx dx, then it can be written as 0 to a, it can be break in between in middle dx plus a to 2a and that is fx dx. So comparing these two, we have this, we know this and we have to prove this. So this first part of both things are same. So second part to be compared, it means if I can prove this, that a to 2a fx dx is equal to a to 0 to a f2a minus x is the same thing, then the proof will be over. Now to prove this, we have to show that here that these two are equal, right? These two are equal. So what to do? We can assume either first one to the second one or second one to the first one. So if I can prove, let 0 to a f of 2a minus x, or if fx, I can proceed from here only, fx, I can start from there. If a to 2a fx dx is equal to what? Put, if I assume here, put that x is equal to 2a minus y. So dx must be equal to minus dy. And now because we have substitute, so limit of integration will also change. When x is equal to a, this one, then y must be equal to, y is equal to a, right? When x is equal to 2a, then y must be equal to 0. So the limit of integrand is a to 2a, that will be converted in a to 0. So here this integrand will convert it in a to 0. A to 2a will be converted as a to 0. So I can write this a to 0. In place of x, I can write 2a minus y, 2a minus y. And in place of dx, I can write minus dy. So keeping all these things together in mind, I can write here 0 to 2a fx dx is equal to, this is minus of a to 0 f of 2a minus y dy. Due to this negative sign, if integration limit of integration will interchange, then a negative sign will multiply f of 2a minus y dy. And we learn that if variable will change and limit of integration will not change, then there is no effect. So this can be written as f of 2a minus x dx. So I think this has been proved. This is what we have proved. So in place of a to 2a, we can write f 2a minus x. And therefore, this property will come up as what? Property was 0 to 2a fx dx is equal to 0 to a fx dx plus 0 to a f of 2a minus x dx, and that is very, very important property. Now this property has some other area as well. If 2a minus x is fx, say case first, if I consider 2a minus x is fx, then this property can be refer again as like this, 0 to 2a fx dx is equal to twice of 0 to a fx dx if f of 2a minus x is equal to fx.
If f of 2a minus x, if this will turn as fx, then this one and this one will be same. So 1 plus 1 will be twice. But if of this will be minus of fx, in that case, what will be that? 0. If f of 2a minus x is equal to minus fx, in that case, the value will be 0. No need to prove it separately, right? Let us do some questions on the basis of this, that what can we do for this property. And so thereby, we like to discuss some question. Question number one, what is that? If I can write this integration as, so question number one is, integrate I is equal to 0 to pi by 2 log sin x dx. Sin x dx. This is very, very important question and difficult too. So what to do? Please keep patience and try to understand how to deal with such question. This is a question one. Now, if I can write this, that using the property 0 to pi by 2 log sin pi by 2 minus x, then what will happen? Dx, then that will come 0 to pi by 2 log sin 90 minus theta is cos theta. So cos x dx, this is equation 2. If I can add 1 and 2, then what will happen? Adding 1 and 2, we get, what is that? I plus I would be 2y. And the same integrand which was there, log sin x dx plus 0 to pi by 2 log cos x dx. Log m plus log n is log m into n. So that can be written as log sin x cos x, right, dx. Now, if I can multiply the same thing, 0 to pi by 2 log 2 sin x cos x divided by 2, then it won't make any difference, right? Aisa ho sakta hai? To ye ho jayega 2i is equal to 0 to pi by 2 log sin 2x divided by 2 dx. To isko likh sakte hain 0 to pi by 2 log sin 2x minus log 2 dx. To isko likh sakte hain phir 0 to pi by 2 log sin 2x dx, right, minus log 2, if I can take common, 0 to pi by 2 dx, hai na? Log 2 to constant hai, bahar aa jayega. So 2i must be equal to 0 to pi by 2, I can say this is i1, put it as i1 for sake of convenience, i1 minus, and 0 to pi by 2, this is log 2, and it will come x. So integral dx is x, pi by 2. So what will come here, that 2i is equal to i1 minus, this will be pi by 2 minus 0, that is pi by 2, minus pi by 2 log 2, that is a second equation, or even third you can say. This is a third, adding 1 and 2 has been done earlier. Now this is equation 3. First or second हमने पहले assume कर लिया था. Now what to do? Say I1 is equal to, what is I1? 0 to pi by 2 log sin 2x dx, right? So क्या हुआ ये? अब इसमें हमने put कर लिया कि sin x is equal to 2x is equal to t, put 2x is equal to t, so 2 dx is equal to dt. Right, or dx is equal to half of dt. Since substitution is being made, so we have to change the limits as well. So when x is equal to 0, x 0 rakhenge to t kya ho jayega? 0. And when x is equal to pi by 2, t will be 2 into pi by 2, that is pi. But here I can write it directly, that what will come here, this integrand will be 0 to 2 into pi by 2 log sin t, and dx is nothing else but half dt, right? So half will come outside, and that will be 0 to 2 into pi by 2, 2 into pi by 2 log sin t dt,
राइट। अब देखो ये टू ए की तरह है, दिस इज लाइक टू ए, टू टाइम्स ऑफ ए, टू ए, टू इंटू टू ए माइनस एक्स साइन टी है। हेयर एफ एक्स इज, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, हेयर एफ एक्स इज लॉग एफ टी इज, नॉट इट इज ए फंक्शन ऑफ एक्स बट इट इज ए टी, सो एफ टी इज लॉग साइन टी, राइट ना। एंड एफ ऑफ टू ए माइनस एक्स दैट इज टू इंटू पाई बाई टू माइनस एक्स, दैट इज पाई माइनस एक्स, सो लॉग साइन पाई माइनस टी, इट इज टी नॉट एक्स, एक्चुअली एक्स की आदत हो गई है, तो पाई माइनस टी, सो दैट इज साइन पाई माइनस थीटा इज साइन थीटा, सो दिस इज लॉग साइन टी व्हिच इज इक्वल टू एफ टी, सो एफ टू ए माइनस टी इज इक्वल टू एफ टी, एंड इन दैट केस व्हाट विल हैपन, वी कैन यूज द फॉर्मूला एंड दिस फॉर्मूला विल कम अप हियर दैट ट्वाइस ऑफ 0 टू 2 ए विल बी ट्वाइस ऑफ, व्हाट इज दैट, ट्वाइस ऑफ 0 टू ए, ए इज नथिंग एल्स बट पाई बाई टू, सो लॉग साइन टी डीटी, राइट, टू एंड टू कैंसिल्स, नाउ 0 टू पाई बाई टू साइन टी डीटी और 0 टू पाई बाई टू लॉग साइन एक्स डीएक्स इज द सेम थिंग, राइट, सो अगेन दिस विल कम क्वेश्चन दैट इज आई, राइट ना, सो फ्रॉम थर्ड व्हाट विज द थर्ड, फ्रॉम थर्ड इट वॉज लाइक फ्रॉम थर्ड थर्ड इक्वेशन, फ्रॉम थर्ड इट विल बी लाइक फ्रॉम थर्ड इट विल बी टू आई इज इक्वल टू आई माइनस पाई बाई टू लॉग टू, राइट, बिकॉज आई वन एंड आई आर द सेम थिंग, सो इफ दिस कैन कम दिस साइड इट विल बी आई आई माइनस पाई बाई टू लॉग टू, सो दैट विल बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन, यू मे अंडरस्टैंड एंड यू मे कैलकुलेट दिस, दिस इज अ बिग क्वेश्चन बट कीप पेशेंस एंड ट्राई टू सॉल्व ट्वाइस और थ्राइस एट होम, डेफिनेटली यू विल बी एबल टू गेट इट। एक बार फिर समझे इस क्वेश्चन को, 0 टू पाई बाई टू लॉग साइन एक्स डी एक्स, सो व्हाट हैपन हियर, 0 टू पाई बाई टू कौन सी प्रॉपर्टी लगाया है यहाँ पे, ये लगाया है 0 टू ए एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू 0 टू ए एफ ऑफ ए माइनस एक्स डी एक्स, ये लगाई हमने प्रॉपर्टी, राइट, सो ये लग गया यहाँ पे ए माइनस एक्स, दिस इज ए माइनस एक्स आई हैव रिटन हियर, सो दैट विल बी कन्वर्टेड इन कॉस एक्स। अब ये फर्स्ट और सेकंड दोनों को प्लस कर दिया जाए ये, तो यहाँ से साइन एक्स मिलेगा और यहाँ से कॉस एक्स मिलेगा और दोनों क्या हो जाएंगे प्लस, तो साइन एक्स प्लस कॉस एक्स लॉग एम प्लस एन लॉग एन इज इक्वल टू व्हाट, सिंस लॉग एम प्लस लॉग एन इज इक्वल टू व्हाट, लॉग एम इंटू एन, सो दैट इज व्हाई आई हैव रिटन लाइक दिस, ये लॉग एम प्लस लॉग एन यहाँ लग गया, log m plus log n is log m into n, तो ये प्रॉपर्टी यहाँ पे लगा दी हमने, that is equal to log of m n, right? तो ये लगा दी यहाँ पे और यहाँ पे दोनों मल्टीप्लाई हो गए, मल्टीप्लाई हो गए तो हमने क्या किया, हमने 2 से डिवाइड कर दिया और 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, log m by n, अगेन आई हैव यूज्ड हियर, व्हाट इज दैट, log m minus by n is equal to log m by n, that can be written as log m माइनस log n, सो ये यूज किया हुआ है यहाँ पे, तो ये हो गया log m माइनस log n, राइट, तो ये प्रॉपर्टी हमने इस्तेमाल किया हुआ है, ये समझ गए, तो इसलिए ये हो गया log m माइनस log n, n की जगह पे 2 है, अब log 2 तो कांस्टेंट है तो ये तो बाहर आ जाएगा, तो इंटीग्रल dx रह जाएगा, इंटीग्रल dx क्या होता है x, अब इसमें अपर लिमिट रखोगे तो पाई बाई टू माइनस लोअर लिमिट 0, तो क्या मिल जाएगा पाई बाई टू, ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे रह जाएगा सिर्फ पाई बाई टू और लॉग टू। अब ये टू आई वन, टू आई इज इक्वल टू, इसको हमने आई वन मान लिया और बाद में इस आई वन को आई के बराबर प्रूफ कर दिया, तो ये आई इधर आके माइनस हो जाएगा, तो आई इज इक्वल टू माइनस पाई बाई टू लॉग टू, यही वाला आंसर रह जाएगा, ठीक है, तो ये वाला आंसर रह जाएगा चाहे कुछ भी करें। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमने आई वन को आई के बराबर प्रूफ करना होगा,
तो आई वन ये था, अब टू एक्स को टी पुट कर लिया, तो टू एक्स को टी पुट कर लिया तो टू डी एक्स डी टी हो गया, हाफ डी टी, लिमिट चेंज कर दिया और प्रॉपर्टी लगा दिया यहाँ पे जो अभी हमने आखिरी में सीखा है कि टू ए माइनस एक्स इज एफ एक्स। सो एफ टू ए माइनस एक्स इज एफ एक्स, देन क्या होगा तो ट्वाइस ऑफ 0 टू a f(x) dx, a की जगह पर क्या है पाई बाई टू, इसलिए हो गया ट्वाइस ऑफ a पाई बाई टू, ये है 2a, तो ट्वाइस ऑफ a रह गया है ना, और ये हो गया पाई बाई टू, तो इसलिए 2 से 2 कट गया, इसको आई प्रूफ कर दिया, आई इधर आ गया। अब ये क्वेश्चन और इसका पड़ोसी ये क्वेश्चन भी, दोनों के आंसर क्या होंगे सेम होंगे। अगर ये क्वेश्चन रहा होता इसकी जगह पर कि 0 टू पाई बाई टू log cos x dx, तो इसका भी आंसर यही होता माइनस पाई बाई टू log 2, क्यों, क्योंकि यहाँ साइन कॉस में कन्वर्ट हुआ है या कॉस साइन में। नाउ कंसीडर द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट 0 टू पाई x अपॉन 1 प्लस cos अल्फा साइन x dx। सो टू सॉल्व दिस क्वेश्चन व्हाट टू डू, अप्लाई द सेम प्रॉपर्टी अगेन, व्हाट कैन आई राइट, आई इज इक्वल टू 0 टू पाई, दिस इज पाई माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस cos अल्फा साइन पाई माइनस एक्स, साइन पाई माइनस एक्स इज साइन एक्स, सो आई कैन राइट हियर अगेन 0 टू पाई पाई माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस cos अल्फा साइन एक्स, सो एडिंग 1 एंड 2 वी विल गेट हियर द सेम डिनोमिनेटर विल बी देयर, सो एडिंग 1 एंड 2, एडिंग 1 एंड 2, 1 प्लस 2, वी हैव 2 i इज इक्वल टू 0 टू पाई पाई माइनस एक्स प्लस एक्स, सो एक्स एक्स कैंसिल एंड इन डिनोमिनेटर इट विल रिमेन कॉस अल्फा साइन एक्स डी एक्स, सो पाई कैन बी टेकन आउट राइट, 2 i इज इक्वल टू 0 टू पाई पाई कैन बी टेकन आउट डी एक्स अपॉन 1 प्लस cos अल्फा साइन एक्स राइट, सो वी कैन, व्हाट वी कैन डू फर्दर, 2 i इज इक्वल टू दिस, सो i मस्ट बी इक्वल टू व्हाट, देयरफॉर i मस्ट बी इक्वल टू 2 विल कम दिस साइड, 5/2 0 टू पाई dx अपॉन 1 प्लस cos अल्फा sin x कैन बी रिटन एज 2 tan x बाय 2 अपॉन 1 प्लस tan स्क्वायर x बाय 2। We have learned this that if there was linear function of sin x and cos x, then sin x can be written like this. Now, if I would take LCM, then what will happen? Pi by 2, 0 to pi, ये हो गया ऊपर, ये LCM multiply हो जाएगा इससे और ये पूरा चीज ऊपर चला जाएगा, तो 1 plus tan square x by 2, यानी sec square x by 2 dx, and here it will be 1 plus tan square x by 2 प्लस 2 cos अल्फा tan x/2, tan x/2 और dx, dx तो है ही ऊपर में लिखा हुआ, तो अब tan x/2 को क्या पुट करना चाहिए, t, नाउ वी कैन पुट tan x/2 इज इक्वल टू t, tan x/2 इज इक्वल टू t, सो दिस इंप्लॉयज sec स्क्वायर एक्स बाई टू इंटू 1/2 dx इज इक्वल टू dt, isn't it? So what will come further? This is sec square x by 2 dx is equal to 2 dt, right? Now आप substitution कर लिया तो आपको limit भी change करना पड़ेगा. So when x is equal to 0, then if I put x is equal to 0, t will be 0 because tan 0 क्या होता है? 0. When x is equal to pi, then this will be tan pi by 2, that is infinity. T is equal to infinity, so the limit of integrand will change from 0 to infinity, ye ho jayega 0 se infinity, yani now i is equal to jo limit pehle pi by 2 pehle se hai, hai na, ya multiply aur ye 0 se infinity aur kya milega, ab dekhiye sec square x by 2 dx ke badle 2 dt likh denge, to 2 dt that is 2 dt एंड डी नोमिनेटर में क्या मिल गया यहाँ पे, ध्यान से देखिए, यहाँ पे मिलेगा टैन एक्स बाई टू को टी पुट किया है तो 1 प्लस टी स्क्वायर प्लस 2 टी कॉस अल्फा, है ना, ये मिलेगा, तो आप इसको लिख सकते हैं पाई बाई टू 0 टू
इन्फिनिटी, 2 ये बाहर आ गया, ठीक है, तो 2 से 2 कैंसिल हो गया और मिलेगा डी टी अपॉन टी स्क्वायर प्लस 2, टी स्क्वायर प्लस 2 टी कॉस अल्फा प्लस कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस 1 माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा। कॉस स्क्वायर अल्फा हमने प्लस कर दिया, कॉस स्क्वायर अल्फा माइनस कर दिया, रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर सेम। सो व्हाट विल कम फाइनली, नाउ दिस कैन बी रिटन एज आई इज इक्वल टू पाई इनटू 0 टू इंफिनिटी डी टी अपॉन टी प्लस कॉस अल्फा का होल स्क्वायर माइनस 1 माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा इज साइन स्क्वायर अल्फा। तो साइन स्क्वायर अल्फा एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर का पैटर्न हो गया, क्या होगा 1 बाई ए यानी 1 बाई साइन अल्फा टैन इनवर्स एक्स दैट इज टी प्लस कॉस अल्फा अपॉन साइन अल्फा, ये होगा, ठीक है। और लिमिट का इंटीग्रेशन कहां से कहां तक, 0 से इंफिनिटी तक, तो ये हो जाएगा पाई अपॉन साइन अल्फा। और पहले इन्फिनिटी रखेंगे तो इन्फिनिटी प्लस समथिंग डिवाइडेड बाय समथिंग फाइनाइट वैल्यू विल रिमेन इन्फिनिटी, एंड टैन इनवर्स इन्फिनिटी कितना होता है पाई बाई टू माइनस टैन इनवर्स, अब टी को जीरो पुट करेंगे तो कॉस अल्फा बाई साइन अल्फा कॉट अल्फा, कॉट अल्फा को क्या लिख सकते हैं टैन पाई बाई टू माइनस अल्फा लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा टैन से टैन कैंसिल और ये मिल जाएगा पाई बाई साइन अल्फा और यहां से मिलेगा पाई बाई टू माइनस पाई बाई टू प्लस अल्फा, यहां से पाई बाई टू माइनस अल्फा मिलेगा, ये दोनों कैंसिल हो गए तो आंसर आ गया पाई अल्फा अपॉन साइन अल्फा, पाई अल्फा अपॉन साइन अल्फा, ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जा सकता है, थोड़ा जल्दी जल्दी कर दिया है लेकिन फिर भी उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार आप चाहते हैं तो फिर से रिवीजन कर देता हूं। देखिए ये क्वेश्चन यहां से शुरू हुआ था और ये क्वेश्चन है हमारा क्या कि पाई 0 टू पाई एक्स 1 अपॉन 1 प्लस कॉस अल्फा साइन एक्स, हमने प्रॉपर्टी लगा दी, कौन सी प्रॉपर्टी यहां लगाई है वही वाली 0 टू ए एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू 0 टू ए एफ ऑफ ए माइनस एक्स डी एक्स, ये वाली लगाई है प्रॉपर्टी यहाँ पे, तो इसलिए इस प्रॉपर्टी के आधार पे ये चीज लिखा जा सकता है। तो क्या होगा कि साइन साइन ही रह जाएगा क्योंकि पाई माइनस एक्स साइन पाई माइनस एक्स साइन एक्स रहता है, ऊपर में पाई माइनस एक्स रह जाएगा, डी नोमरेटर चूंकि सेम आएगा तो हम नोमरेटर को प्लस करेंगे, यहां से एक्स माइनस आएगा यहां से एक्स क्या होगा प्लस, तो दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल, तो पाई बच जाएगा, पाई एक कॉन्स्टेंट वैल्यू है जिसको बाहर लिया जा सकता है, तो हमने यही मकसद था कि इसको अकेला करना था, पाई को बाहर ले लिया डी एक्स अपॉन वन प्लस कॉस अल्फा साइन एक्स। अब नीचे में लीनियर फंक्शन हो हमने सिखाया है टाइप, कौन सा टाइप का कि डी एक्स अपॉन ये सिखाया था ना ए प्लस माइनस बी कॉस अल्फा ए प्लस माइनस बी साइन अल्फा लाइक दिस, तो उस तरह से ये साइन एक्स का लीनियर फंक्शन है, तो इसको इस फॉर्मूले में लिख सकते हैं, ठीक है ना, साइन एक्स इज इक्वल टू होता है टू टैन एक्स बाई टू अपॉन वन प्लस टैन स्क्वायर एक्स बाई टू, ये होता है, तो ये हमने यहाँ इस्तेमाल कर लिया, ठीक है, तो ये आ गया। अब इसको क्या किया हमने, फिर पाई बाई टू, ये टू इधर आके डिवाइड हो गया तो पाई पहले से था पाई बाई टू हो गया, अब ये एलसीएम लेंगे तो ये चीज इधर आके क्या होगा मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई हो गया और फिर डिनोमिनेटर में रहेगा तो ये ऊपर जाके फिर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऊपर वन प्लस टेन स्क्वायर अल्फा एक्स बाई टू इज सेक स्क्वायर एक्स बाई टू, तो इसलिए यहाँ पे हमने सेक लिख दिया, ये एक तो मल्टीप्लाई होगा दूसरा ये फिर ऊपर चला जाएगा और ऊपर चला जाएगा तो ऐसा हो जाएगा। सो व्हाट विल हैपन, अब टेन एक्स बाई टू को टी पुट कर दिया, टेन का डेरिवेटिव क्या होता है सेक स्क्वायर होता है, तो टेन का डेरिवेटिव हो गया सेक स्क्वायर एक्स बाई टू और फिर इस एक्स बाई टू का डेरिवेटिव करेंगे तो वन बाई टू, तो इसलिए हमने इसको सेक स्क्वायर एक्स बाई टू डी एक्स इज इक्वल टू डी टी लिख दिया। नाउ जब एक्स जीरो होगा तो टी जीरो होगा, कैसे एक्स जीरो पुट करने से यहाँ साइन जीरो टेन जीरो जीरो होता है इसलिए जीरो आ गया, जब एक्स पाई पुट करेंगे तो टेन पाई बाई टू क्या हो जाएगा इन्फिनिटी, तो लिमिट जो पहले जीरो से पाई था अब जीरो से इन्फिनिटी हो गया। अब लिमिट इंटीग्रेशन कर दिया यहाँ पे सब वैल्यू रख दिया, अब यहाँ पे देखिए परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा क्योंकि क्वाड्रेटिक फंक्शन है, क्वाड्रेटिक फंक्शन होता है नीचे डिनोमिनेटर में, तो हम क्या करते हैं हम उसका परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं, परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए क्या करेंगे
यहाँ पे एक्स के कोफिशियंट के हाफ का स्क्वायर, यानी यहाँ टी के कोफिशियंट 2 cos अल्फा है, उसका हाफ cos अल्फा का स्क्वायर प्लस करेंगे और फिर माइनस करेंगे, तो ये पूरा एक बन गया टी प्लस कॉस अल्फा का होल स्क्वायर, 1 cos² alpha sin² वेरिएबल यहाँ है, वेरिएबल का स्क्वायर प्लस कॉन्स्टेंट का स्क्वायर, दैट विल बी बेसिकली इन फॉर्म ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर विल कम अप लाइक व्हाट, सो 1/a टैन इनवर्स एक्स बाई ए। अब अपर लिमिट रख दिया इन्फिनिटी, इन्फिनिटी रखेंगे तो ये टैन इनवर्स इन्फिनिटी दैट इज पाई बाई टू, लोअर लिमिट रखेंगे टी जीरो तो कॉस अल्फा बाई साइन अल्फा कॉट अल्फा, चूंकि ये टैन इनवर्स एक्स है और ये कॉट है तो ये कैंसिल नहीं होगा, इसलिए कॉट को टैन में बदल दिया, पाई बाई टू माइनस अल्फा, तो ये टैन इनवर्स से टैन कैंसिल हो गया, बच गया अल्फा, अब पाई बाई टू माइनस अल्फा बचेगा, बट इस निगेटिव साइन की वजह से अंदर वाला साइन क्या होगा चेंज, अब ये आंसर आ गया पाई अल्फा अपॉन साइन अल्फा। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी, आ गई है निश्चित रूप से। तो ये दो डिफिकल्ट क्वेश्चन जो है वो आपको ये इस रूल को समझने में मदद करेगा, और ये रूल आप इस तरीके से समझ पाएंगे, ठीक है। नाउ कंसीडर द नेक्स्ट क्वेश्चन, आई इज इक्वल टू 0 to π/4 log 1 plus tan x dx. So if I apply the same property again here, what will come here? 0 to π/4 log 1 plus tan π/4 minus x, right? dx. ये first equation है, अब यहाँ पे लगा दिया फिर हमने 0 to π/4 log 1 plus, ये 1 minus tan x अपॉन 1 plus tan x, राइट, डीएक्स। सो दिस कैन बी रिटन एज 0 to π/4 लॉग, इफ आई टुक दिस देन व्हाट विल कम इन न्यूमरेटर, इट विल बी 2 upon 1 plus tan x, क्योंकि अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 1 plus tan x plus 1 minus tan x, प्लस टेन एक्स माइनस टेन एक्स कट जाएगा, ऊपर में 2 रह जाएगा, तो इसको आप लिख सकते हैं 0 to π/4 log 2 log m minus log n log 1 plus tan x dx. So ये हो गया पूरा, ये हो गया पूरा क्या, तो इसको लिख सकते हैं I is equal to क्या आएगा, I is equal to 0 to π/4 log 2 dx minus 0 to π/4 log 1 plus tan x डीएक्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, आई लॉग टू कॉन्स्टेंट है बाहर हो गया, 0 to π/4 डीएक्स माइनस, ये तो वही क्वेश्चन आ गया, तो इसको आप क्या कर सकते हैं कि इधर ले आएंगे तो फिर क्या हो जाएगा 2i, और ये लॉग 2 हो गया, 0 to π/4 एक्स आ गया, इंटीग्रल डीएक्स एक्स 0 to π/4, सो व्हाट विल कम, ये आएगा 2i इज इक्वल टू log 2 and that will be π/4 minus 0, yani 2i is equal to π/4 log 2 and therefore i is equal to π/8 log 2, ठीक है, ये हो गया आंसर। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं, और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने पे ये आंसर आएगा। आई होप आपको ये सब बात समझ में आ रही होगी, और आप इस तरह के क्वेश्चंस बड़े प्यार से कर सकते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, लेकिन आप जब आप इसे करेंगे तो आपको समझ में आएगा, और बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह के आप सॉल्व कर पाएंगे। आप इसी तरह से अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, और देखिए कुछ प्रैक्टिस कीजिए, कोई दिक्कत हो तो जरूर पूछिए, लेके आइए क्वेश्चन या मेल कीजिए, जैसा भी हो।